हमने ले लिया जॉन डियर। हम इसको मॉडिफाई कराने लेके जाएंगे। हमारे यहाँ पास ही दुकान है मॉडिफाई की, हम यहाँ लेके चलेंगे मॉडिफाई कराने। फटाफट हम चलते हैं मॉडिफाई कराने। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं गाइस। ये हम आने वाले, ये हम पहुँच गए हैं ट्रैक्टर को मॉडिफाई कराने वाली जगह। हम यहाँ भी मॉडिफाई कराएंगे। हम अपने ट्रैक्टर का पहले कलर चेंज थोड़ा डार्क ग्रीन करेंगे। फिर अभी हम अपने ट्रैक्टर में साउंड सिस्टम लगवाएंगे बड़े वाले। फिर अपना स्टीयरिंग चेंज कराएंगे और बम्पर चेंज साइलेंसर, अपने मोटा वाला साइलेंसर लगाएंगे। और अपने ट्रैक्टर के टायर की साइज़ थोड़ी ज़्यादा करेंगे पिछले वाले टायर की। हमने अपनी साइज़ बढ़ा ली है। अभी हम अपने ट्रैक्टर के बम्पर चेंज लगाएंगे गाइस। ये हमने अभी अपने ट्रैक्टर में बम्पर चेन लगा लिए। अरे कहाँ गया बम्पर चेन? ने बम्पर चेन लगवा लिए। अभी हम अभी अपने ट्रैक्टर को बाहर निकालेंगे और हम अभी ट्रॉली लेने जाएंगे और अपने सामान को दूसरी जगह छोड़ देंगे। अभी हमने यहाँ से ट्रॉली लेंगे। ये हमने ट्रॉली ले ली और हम अपने ट्रॉली में गेहूँ भरने जाएंगे। हम जा रहे हैं गेहूँ भरने गाइस। अभी हम जा रहे हैं गेहूँ भरने। अभी हम गेहूँ भरने वाली जगह पे हम पहुँच गए। हम यहाँ से गेहूँ भर लेंगे। ये अपने गेहूँ की बोरी भर ली है और अभी हमारे जॉन डियर घर लेके जा रहे हैं गेहूँ की बोरी अनलोड करने। ये हम जा रहे हैं गेहूँ की बोरी अनलोड करने। यहाँ से जाएंगे ये वाले रास्ते से। हमें अभी स्पीड चलाना होगा अपना ट्रैक्टर। अभी यहाँ हम पहुँच गए गेहूँ अनलोड करने। यहाँ अपना ट्रैक्टर पार्किंग में लगाएंगे और हम अब यहाँ से अपने ट्रॉली का ऊपर अप करेंगे। और हमारा यहाँ से गेहूँ नीचे देंगे और हमने यहाँ से ट्रॉली अनलोड कर ली है। अभी हम चलेंगे दूसरी जगह। डाला बंद कर लिया है। तो चैनल को गाइस सब्सक्राइब करें, लाइक करें।